चेक करो जी, चेक करो, स्कूटियाँ लगी हुई हैं इम्तियाज मार्केट। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा ख्याल सुने दोस्तों, आज अल्हम्दुलिल्लाह चमंगा सा है। बाहर का व्यू चेक करो। अल्लाह पाक की रहमत बरसी है। जुम्मा पढ़ के आ रहे थे तो बारिश होने लग गई रास्ते में माशाल्लाह जी। चेक करो, 8वां महीना 14 तरीक, अभी 1:15 हो गया, जुम्मा हो गया, शुरू हो गया। हम चेक करो जी, नज़ारा चेक करो। कमेंट बॉक्स में बताओगे भैया आपको बारिश का व्यू कैसे लगा। अच्छा जी यार भाई, आपके भाई का लाइट बंद हो गई है, आपके भाई का सूट इधर पड़ा हुआ है वाइट है। फ्रेश हो के बालों को ऑयल लगा है तो फ्रेश हो के नहा दो, चुना गस्त है, फ्रेश हो के मिलते हैं। पुराने कपड़े पहने हुए हैं, नए कपड़ों के साथ मिलते हैं। वेलकम बैक। अल्हम्दुलिल्लाह कपड़े कपड़े पहन के रेडी हो गया हूँ और पॉकेट मनी थोड़ी सी पकड़नी थी, मतलब समझ रहे ना बात को। तो दोनों जेबियाँ में हैं भाई, समझते नहीं बात को। लगा तो इसको बहुत पैसे भी पकड़े जाएँ, क्योंकि ऐसे बंदा जाता अच्छा नहीं लगता, क्योंकि पैसे हों तो मतलब ज़्यादा अच्छा लगेगा हमें भी। चिल मोल कुछ खा पी लेंगे, सिस्टम लगा लेंगे थोड़ा बहुत। अभी 4 बज गए हैं। इंशाल्लाह अल्लाह पाक ये रखे 14 अगस्त मनाई जा रही है, नया सूट पहन के हर चीज़। तो 6 बजे निकल रहा हूँ और आप लोगों के साथ हूँ। आप लोगों ने ब्लॉग आगे मिस नहीं करना, फुल सपोर्ट करना है। ठहर के मिलते हैं। बैक यार गाइस, अभी हम जा रहे हैं 110 निकालते हैं, और जो मेरे दोस्त ने कज़न ने न्यू 110 यहाँ निकालते हैं और निकलते हैं यार। काफ़ी देर हो गई है, 6 बज गई हैं। पेमेंट पकड़ ली, घर से चलते हैं। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। यार मसला ये निकला कि अब बाइक हमारे पास इस टाइम नहीं है यार। अच्छा जी, अल्हम्दुलिल्लाह पहुँच गए हैं। ये गाड़ी है 110, किस पे जाना है एक और। अस्सलाम वालेकुम, ये कहना है अस्सलाम वालेकुम। हाफ़िज़ साहब, हाँ जी, क्या हाल है? ठीक हो, तबीयत से ठीक है? शुक्र अल्लाह का, आप सुनाएं। चलें फिर, चलते हैं। अच्छा जी, ये मेरे दो कज़न ने लिए नहीं हूँ। आप बताएं कितनी है, कैसी है बाइक 110? कंडीशन देख लो जी, कमेंट बॉक्स में बताओ कैसी है, कितने की होनी चाहिए। अभी फिलहाल कमेंट बॉक्स में बताओ सारा होनी चाहिए। किए जा रही है 18 मॉडल, देखिए जा रही 110। अगर 110 ना आ गई तो कोई और निकाल लीजिए। अच्छा जी, ये अच्छा जी, रेडी हैं दोनों बाइकें। फिलहाल इसमें से पेट्रोल निकालने का सोच रहे हैं। टैंकी देख लो कैसी है अभी। अच्छा जी, पता नहीं ड्रामे करी जाता, कहना घरों पहले बटना फड़िए फिर जाए मोटर फिर। अच्छा जी, अभी सोच रहे हैं कि गाड़ी में पेट्रोल निकाल के दूसरी में डालेंगे। 6 लीटर पेट्रोल की बोतल है, उससे भी निकालेंगे, उससे भी निकालेंगे। मतलब देखते हैं, एक घंटे में भी लेने लगे हैं गाड़ी। सच्ची गल है। अच्छा जी, एक बड़ा सिस्टम निकालते हैं, थोड़ा पान पून देखते हैं, रोल फिट देखते हैं, सारा कुछ देखते हैं। मीठा पान अच्छा ये ठहर के मिलते हैं, गाड़ी लेके फिर मिलते हैं आपसे। वोट आ रहा है पीछे जी भाई, वो लेने आए थे गाड़ी, नई रेंट की मिली। अब 110 लेके जानी पड़नी, 110 मैंने लेके जानी थी ना, मसला था कोई नहीं लेके जाते हैं यार। 4 जने बहुत हैं, वो 4 जने बहुत है, चुप कर जाओ। ओ देखियो कुछ चला के ले जा रहा वा यार, देखते हैं।
ਸਾਈਡ ਤੇ ਕਰ ਲਾ ਆ ਜਾ ਆਇਓ ਉਹ ਐ ਨਹੀਂ ਤੁਰਦੀ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਲੈ ਲਈ ਕਿੱਥੇ ਰਹਿ ਗਏ ਚਲਿਏ ਚਲੋ ਚਲੋ ਜਾਣ ਦੋ ਫਿਰ ਕੋਮਲੀ ਬਾਗ ਪੁੱਛ ਲਾ 1 ਮਿੰਟ ਸਲੋ ਕਰ ਬੁਲਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਲੋ ਕਰ ਰਹੇਗਾ ਤਾਂ ਬੁਲਾਵਾਂਗਾ ਸਲੋ ਕਰ ਯਾਰ ਉਹ ਕੰਪਨੀ ਬਾਗ ਚਲੀਏ ਕੰਪਨੀ ਬਾਗ ਹੈ ਉੱਥੇ ਵੜਨਾ ਨਹੀਂ ਖਲੋਤਾ ਹੋਣਾ ਆ ਕਿੱਥੇ ਹੋਏ ਅੱਲਾ ਦੀ ਸਪੁਰਦ ਜਾਣ ਦੋ ਰਾਤ ਦੇ ਸਿੱਖਿਆ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਹੁਣ ਕੀ ਕਰਨਾ ਵਾ ਉਹ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਚੋਦੀ ਨਿਕਲ ਉਹ ਯਾਰ ਨਿਕਲਦਾ ਵਾ ਖੈਰ ਤੈਨੂੰ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਡਰਾਮੇ ਲੱਗਾ ਯਾਰ ਜਾਣ ਦੇ ਤੂੰ ਚਲੋ ਜੀ ਜਾਮ ਹੋ ਗਈ ਗੱਡੀ ਜਾਮ ਹੋ ਗਈ ਆ ਯਾਰ 18 ਮਾਡਲ ਜਿਹੜੀ 7 ਹਿਲਾ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਜਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਯਾਰ ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਆ ਚੈਨ ਖਰਾਬ ਹੋ ਅੱਛਾ ਜੀ ਚੱਲੇ ਆ ਗੱਡੀ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਈ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆ ਉਹਨੂੰ ਪੈਟਰੋਲ ਪਵਾ ਹੀ ਕੱਟਣਾ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਆਖਰੀ ਪੁੱਛ ਲਓ ਆਣਾ ਹੀ ਆਇਆ ਪਤਾ ਅੱਗੇ ਬਣਦੀ ਮੈਂ ਅਕਸਰ ਗਿਆ ਵਾਂ ਅੱਗੇ ਵੇਖੀ ਤੂੰ ਮੈਂ ਬੜੀ ਵਾਰੀ ਵੇਖੀ ਮੈਂ ਮਾਮੂ ਦਾ ਘਰ ਤੇ ਆਂਦਾ ਵਾ ਇੱਧਰ ਤੇ ਆਪਣਾ ਪਲਾਟ ਵੀ ਹੈ ਵਾ ਪਰ ਕੀ ਆ ਸਾਡਾ ਪਲਾਟ ਨਹੀਂ ਖਲੋਤੇ ਹੋਏ ਅੱਲਾ ਜੀ ਜਾਣ ਦੇ ਬਹੁਤ ਖਰਾਬ ਸਿੱਧਾ ਰਾਹ ਵਾ ਉੱਥੇ ਹੀ ਜਾਂਦਾ ਕਸ਼ਮੀਰ ਬੋਲਦੇ ਜਾਣਾ ਸਿੱਧਾ ਹੀ ਰਾਹ ਦੋ ਪੜਨ ਵਾਲਾ ਸੀ ਉਹ ਚੁੱਪ ਹੋ ਯਾਰ अच्छा भाई 3 बार वाले बच्चा करके देखो रोड पे फिर से ਕਿੱਥੇ खत्म होन दिया अगे ਮਰਮਾ ਚ ਪੇਟ ਲਿਆ ਇਦਾਂ ਚੰਗਾ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਕਾਹਦਾ ਬੈਠਣਾ ਹੈ ਖੈਰ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੌਕ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਉਧਰ ਪਿੰਡਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ अच्छा जी यार अभी कुल्फियाँ लेके दोबारा चलते हैं लहरपुर गैलरी को मिलते हैं जाके रास्ते में होंडो इतने बड़ा टकर रहे हैं क्या बताएं आपको अच्छा जी अभी जाते हैं माल किसी माल में जाके मिलते हैं काफ़ी शुगर मैल लगा लिया काफ़ी बटन वाले टकर गए हमने जाना था लहरपुर गैलरी पर वहाँ काफ़ी बटन वाले टकर गए यहाँ जाते हैं सोखा माल साढ़े तीनों में 3 ऑप्शन है एक ऑप्शन में जाना है जाके मिलते हैं समर है पिछले जान मानवे थे ओ यार ओ वे किसे चल गए यो जिसो पाए उसे चल गए यार माल जाके मिलते हैं बात माल जाएंगे तभी मिलेंगे आपको ओ इधर ला पीछे मोटरसाइकिल उथे लगी पीछे ला मोड़ ਇਹ ਲਾ ਦੇ ਇੱਥੇ ਲਾ ਦੀ ਜਾਂ ਲੱਗੀ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਲਾ ਦੇ ਜਿੱਥੇ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਲੱਗੀ ਇਹ ਇਮਤਿਆਜ਼ ਮਾਰਕੀਟ ਮੁੱਕ ਗਿਆ ਜੀ ਵਾਸਤੇ ਯਾਰ ਉਹ ਥੱਲੇ ਆ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਵਾਸਤੇ ਚੱਲ ਥੱਲੇ ਜਾਣਗੇ ਇੱਧਰ ਵੇਖ इम्तियाज़ मार्केट आ गए हम सब अब $1 सेल चलते हैं यार यार एक चीज़ ये ले ली है $1 से इधर से स्कूटियाँ चेक करें जी आ गया पता चल रहा है इधर इम्तियाज़ मार्केट में फैमिली डे है आज जुम्मा हफ्ता इतवार अभी मैं गाली नहीं दे सकता। नहीं गाली नहीं देना। अब फैमिली देखती है वरना मैं ऐसे गाली दूं ऐसे गाली दूं ना जिंदगी भर याद रखें ये बड़े हुए। सोच रहे हैं घर चले यार शाहदेव आ किस कैम हुआ है जुम्मा हफ्ता इतवार के तो फैमिली डे है घर चलिए कौन है ये लोग कहाँ से आते हैं ये अच्छा जी राइड फ्री है 14 अगस्त की रास्ते पे चेक करो स्कूटियाँ चेक करो जी
कितना नीचे आ गए हैं हम, कितना ऊपर आ गए। ओए इधर चलिए। एहे रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। नहीं सुके सुके सुके। चलिए तो सही है। सस्ती है चलो घर चलिए। हेलो अच्छा जी आज देख रहे हैं, चेक करो जी स्कूटियाँ डिस्काउंट पे लगाई हुई हैं इन्होंने। ला लो। दो चाबियाँ और 2 रिमोट चला लिया उन्होंने ना करके। अच्छा जी ये बाइक चेक करें, इसका आपको मीटर चेक कराता हूँ। और ये भी ऑन करते हैं, ये चेक करो इसका मीटर कैसा है। ओके जी फुल मसला आ गई है, अब ख़त्म कर रहे हैं लोग इंशाल्लाह कल में। ओके शादाब टाटा बाय बाय कर दो।